जरा सब्र करो। सुंदरियों, हम सब देख रहे हैं कि आप लोग अभी भी गंजी में ही वीडियो बना रहे हैं। कम से कम अपना नहीं तो ठंडी महीना का भी तो इज्जत कीजिए। I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the bank. Legacy.